भाइयों ये देखो, हम चिकन लेके आए थे बनाने के लिए, हमने बनाया। इसमें बनाने के बाद जैसे सर्व करा, इसमें बहुत सारे कीड़े अपने आप हमें दिखने लगे। ये देखो, चिकन खाना बंद करो, दुकान का भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो इसे कि पब्लिक को पता चले कि बीमारी आ रही है। ये देखो।